अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल स्मोकिंग व्लॉग्स। तो आज मैं बना रही हूँ मकरोनियाँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैंने मकरोनियाँ ले लिया है, तो मैं कुकर में डालूँगी। ये 2 कप्स मकरोनियाँ हैं, उसमें हम डालेंगे वाटर। टू कप्स ऑफ वाटर डाल लिया है मैंने। अब हाफ टी स्पून नमक और 1 टीस्पून ऑयल डाल देंगे। अब लिड बंद करके इसको चढ़ा देंगे। चलिए प्याज, तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज, इसमें डालेंगे गाजर, शिमला मिर्ची और हरी मिर्ची। और इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। हाफ टी स्पून हल्दी, मिर्ची 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून नमक, और इसमें डालेंगे दही, टू टीस्पून, और इसमें डालेंगे मैजिक मसाला, दूध डाल देंगे मकरोनी, बनाएंगे इसको। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा टमाटो केचप, इसमें डालेंगे थोड़ी सी कोथिंबीर। चलिए बन चुका है। ये आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में या बच्चों के टिफिन में, लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो बन चुका है मकरोनियाँ। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।